ये है महाराष्ट्र से ज़िंजड़े टोमेटो चा रस्सा। अगर इसे आपने एक बार भी खा लिया तो उँगलियां चाटते रह जाएंगे, ये इतना टेस्टी होता है। आइए देखते हैं कैसे बनाते हैं इसे। तो सबसे पहले हम लेंगे टमाटर एंड इसे छोटे छोटे पीसेस में कट करके बॉईल कर लेंगे। इसे डालेंगे हम ग्राइंडर में एंड इसके साथ डालेंगे लहसुन, हरी मिर्च एंड कोकोनट का पीस एंड इमली। इसे डालना तो बिल्कुल मत भूलिएगा। इसके साथ ही साथ डालेंगे कश्मीरी लाल मिर्च, नमक, धनिया और हल्दी एंड इसे अच्छे से ग्राइंड कर लेंगे। अब लेंगे पैन जिसमें डालेंगे ऑयल, जीरा, राई एंड करी पत्ता। इसे अच्छे से चला के इसमें हमारा मिक्सचर डाल लेंगे एंड अच्छे से पका लेंगे। एंड पकने के बाद इसमें डालेंगे धनिया एंड ये रेडी है हमारा ज़िंजड़े टोमेटो चा रस्सा। इसे आप सर्व कर सकते हैं चावल के साथ एंड डू सब्सक्राइब फॉर सच मोर रेसिपीज।